नमस्कार दोस्तों, सभी दर्शकों का हमारा YouTube चैनल में फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हमारे पास एक वीडियोकॉन की टीवी आई है 14 इंची। लेकिन ये टीवी जो देख रहे हैं आप, इस टीवी में समस्या जो है दोस्तों है तो छोटी सी, लेकिन बहुत सारी उलझन है इसमें। चलिए आज की वीडियो में हम जानते हैं ये फॉल्ट क्या है इसमें। तो दोस्तों देख सकते हैं सर्किट बोर्ड भी हमारी खुली हुई है और टीवी भी हम ऑन करके रखे हैं। समस्या जो है दोस्तों इसमें स्पीकर जो है दोस्तों स्पीकर नहीं बज रही है। ठीक है, जैसे कि हम स्पीकर की वायर को भी हम सीधे यहाँ सोल्ड करके भी देख चुके हैं, फिर भी हमारी साउंड नहीं आ रही है। स्पीकर को भी हम चेक किए, फिर भी हमारी साउंड नहीं आ रही है। जैक को भी हम चेक किए, फिर भी हमारी साउंड नहीं आ रही है। यहाँ से हम आईसी को भी रीसोल्ड किए, फिर भी साउंड नहीं आ रही है। अगर आपके साथ भी ऐसी फॉल्ट आ जाती है तो नया टेक्नीशियन जो है दोस्तों इसमें उलझ सकती है। लेकिन चलिए आज की इस वीडियो में हम सब जानते हैं अगर ऐसी फॉल्ट आपके साथ भी आ जाती है तो कैसे इसे सॉर्ट आउट करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों चलिए हम फ़ोन को जो है दोस्तों हम स्टैंड पर सेट कर लेते हैं। तो जैसे कि चलिए हम दिखाते हैं, यहाँ से हमारी सप्लाई जो है इनपुट हो रही है। ठीक है, तो यानी कि यहाँ 17 वोल्ट आ रही है। तो यहाँ से एक ट्रैक होते हुए आईसी नंबर 3 पर हमारी आ रही है सप्लाई। ठीक है, और यहाँ भी हमारी सप्लाई आ रही है। ठीक है, यानी कि एक चैनल पर हमारी सप्लाई आ रही है, दूसरी चैनल पर भी हमारी सप्लाई सेम आ रही है। इधर से भी 3 नंबर पर आती है और इधर से भी 3 नंबर पर आती है सप्लाई। ठीक है, लेकिन दोनों तरफ हमारी जो है आईसी पर इनपुट हो रही है सप्लाई, फिर भी हमारी साउंड नहीं आ रही है। और यहाँ देख सकते हैं जो कि हम दोनों कोड पर लगा चुके हैं, लेफ्ट में भी लगा के देखते हैं और राइट में भी लगा के देखते हैं, फिर भी हमारी जो है स्पीकर पर साउंड नहीं आती है। अब जैसे कि हम स्पीकर को भी आपको हम चेक करके दिखाते हैं, कंटिन्यूटी हम आपके दिखाते हैं। ठीक है, तो यहाँ हम देख सकते हैं, यहाँ कंटिन्यूटी पर हम आप सेट कर चुके हैं और यहाँ से देख सकते हैं कि कंटिन्यूटी हमारी आ रही है स्पीकर पर। देख सकते हैं स्पीकर हमारी शॉर्टिंग आ रही है, यानी कि स्पीकर से कोई भी फॉल्ट नहीं आई। जो भी है दोस्तों इस सर्किट पर है। तो चलिए हम टेलीविज़न को हम ऑफ़ कर देते हैं। ठीक है, और यहाँ जैसे ही हम ऑफ़ करते हैं और यहाँ एक चीज़ हमें देखना है, अगर हमारी आईसी रिवोल्व, हम आईसी को रिवोल्व कर चुके हैं, देख सकते हैं आईसी को फिर से हम दोबारा सोल्डिंग कर चुके हैं, ताकि आईसी अगर एक भी पॉइंट जो है दोस्तों मिस हो जाए तो उस रीजन में भी साउंड नहीं आएगी। लेकिन यहाँ से हमारी बिल्कुल जो है आईसी से फॉल्ट नहीं आई है। जो भी फॉल्ट है दोस्तों यहाँ से एन मोड वाली जो पिन होती है उसमें फॉल्ट है। तो हमें क्या करना है, यहाँ आईसी के बीच में जो एक ट्रांजिस्टर दिख रही है, ठीक है, यहाँ एक ट्रांजिस्टर, इस ट्रांजिस्टर को हमें एक बार ओपन करके टेलीविज़न को ऑन करके फिर से देखना है। चलिए हम इस ट्रांजिस्टर को एक बार हम ओपन कर देते हैं। ठीक है, और यहाँ से हम ओपन कर देंगे ट्रांजिस्टर को। ठीक है, जो कि 18-15 की ट्रांजिस्टर है और इसे हम ओपन कर देते हैं। तो यहाँ से हमारे ट्रांजिस्टर जो है ओपन हो चुकी है। ठीक है, और इसकी जो नंबर है आपको दिखाने की कोशिश करते हैं हम। तो यहाँ जो है ये 18-15 का ही ट्रांजिस्टर है। ठीक है, आप सबको नहीं दिख रहा होगा, लेकिन 18-15 का ही ट्रांजिस्टर इसमें लगी हुई है। तो जैसे कि दोस्तों हम ये ट्रांजिस्टर को हम बाहर निकाल चुके हैं, ओपन कर चुके हैं। अब चलिए फिर से हम दोबारा इस टेलीविज़न टीवी पर हम फिर से दोबारा पावर लगा कर एक बार हम देखते हैं कि साउंड जो समस्या थी वो अभी दूर हुई है या नहीं। तो दोस्तों 95% दोस्तों इस ट्रांजिस्टर को बाहर निकाल देने से 95% हर टीवी में ठीक हो जाती है। तो चलिए हम इसको भी चेक करके एक बार हम देखते हैं। तो दोस्तों इस ट्रांजिस्टर को जैसे ही हम निकाल देंगे तो हमारी जो टेलीविज़न टीवी पर है ये फुल वॉल्यूम आ जाएगी। तो इससे फुल वॉल्यूम आ जाने के बाद फिर से आपको दोबारा ये ट्रांजिस्टर जो है दोस्तों नया लगा करके सेट कर देना है, नहीं तो दोस्तों पूरी फुल वॉल्यूम इस टीवी में आ जाएगा। तो चलिए हम एक बार फिर से चेक कर लेते हैं, फिर हम दोबारा इसमें ट्रांजिस्टर लगा करके भी चेक करके आपको हम दिखाएंगे। तो हम पावर केबल को हम कनेक्ट कर देते हैं। तो यहाँ से हम टेलीविज़न पर पावर दे चुके हैं। अब चलिए हम स्टैंड बाय से रिलीज कर देते हैं इसको। टेलीविज़न को हम स्टैंड बाय से रिलीज कर चुके हैं और यहाँ देख सकते हैं तो इस टेलीविज़न टीवी पर हमारी साउंड की जो समस्या थी
इस ट्रांजिस्टर की वजह से, एक ट्रांजिस्टर की वजह से जो समस्या थी दोस्तों ये दूर हो चुकी है। लेकिन इस टेलीविज़न टीवी पर फुल वॉल्यूम आ चुकी है। फिर से चलिए हम दोबारा इस ट्रांजिस्टर को न्यू लगा करके इसको हम फिर से दोबारा हम चालू करके देखते हैं टेलीविज़न को। तो यहाँ से हम केबल को जो है बाहर निकाल देंगे और फिर से हम दोबारा ट्रांजिस्टर न्यू लगाएंगे 18-15 की, और फिर से हम स्टार्ट करके टीवी को देखेंगे। तो यहाँ से जो ट्रांजिस्टर हम ओपन किए इस जगह, फिर से हम दोबारा ट्रांजिस्टर को हम लगा के रेडी कर चुके हैं। अब चलिए हम इसे स्टैंड बाय से रिलीज करते हैं। तो यहाँ स्टैंड बाय से रिलीज हम कर चुके हैं, ठीक है। अब चलिए हम साउंड को चेक करते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं टेलीविज़न टीवी पर साउंड जो है दोस्तों बिल्कुल सही आ चुकी है। अब यहाँ AVB हम कर चुके हैं। अब चलिए हम इसके साथ DTS के साथ कनेक्शन भी कर लेके आपको पिक्चर और साउंड दोनों दिखा देते हैं, ठीक है। करोड़ रुपए तो बाद तो यहाँ देख सकते हैं जैसे ये टेलीविज़न को हम ऑन किए हैं, यहाँ से हमारी देख सकते हैं साउंड हमारी आ चुकी है, ठीक है। देख सकते हैं साउंड हमारी बिल्कुल सही हो चुकी है। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो अगर आप सभी को अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को भी एक लाइक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे टॉपिक लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो।